हेलो दोस्तों, तो स्वागत है आज आप सभी का एक और नई वीडियो में। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। तो दोस्तों धान का सीज़न चल रहा है और इसमें जो है ट्रैक्टर तो फंसते रहते हैं। तो आज एक भाई का हमारे पास में फ़ोन आया है, उनका जो है ट्रैक्टर फंस गया है। तो मारते हैं ट्रैक्टर में सेल्फ और चलते हैं उनकी मदद करने के लिए। दोस्तों वहीं लोकेशन पर पहुँच के पता चलेगा कि कैसा क्या ट्रैक्टर फंसा है। दोस्तों ट्रैक्टर है सोनालिका टाइगर, वो भी 4 व्हील ड्राइव ट्रैक्टर है। तो चलते हैं अब उस ट्रैक्टर को निकालने के लिए दोस्तों अपन, और देखते हैं कि कैसी का कंडीशन में ट्रैक्टर फंसा है। तो दोस्तों सबसे पहले रास्ते में मंदिर दिख जाता है और जय हनुमान जी की बोल के यहाँ से हम निकल देते हैं। और दोस्तों ज़्यादा दूर नहीं है, अपन से लगभग 2 1 किलोमीटर दूर पे ही फंसा हुआ है। तो पहुँचते हैं लोकेशन पे और हाँ देखते हैं कि कैसा क्या फंसा है और कैसे ट्रैक्टर निकलेगा दोस्तों। तो वीडियो जो है काफ़ी हाँ। इंटरेस्टिंग होने वाली है, एंड तक वीडियो को जो है आप पूरा वॉच करें। निकाल दे। तो दोस्तों फाइनली लोकेशन पे पहुंच गए हैं जहां पर ट्रैक्टर फंसा हुआ है। और दोस्तों पास में ही एक नाली थी, वहां से अपना ट्रैक्टर निकला, अपना भी फंसने वाला था। दोस्तों इस ट्रैक्टर को देखकर एक ही बात बोलूंगा कि ये ट्रैक्टर फंसा नहीं है, ये धंस गया है दोस्तों। बुरे तरीके से जो है धड़ी भी अड़ गई है, पिछला हिस्सा भी अड़ चुका है दोस्तों। और अब देखते हैं अपना 36 कैसे ऐसे निकालता है, करते हैं कोशिश। बाकी दोस्तों ये जो ट्रैक्टर है काफ़ी बुरी स्थिति में यहाँ पे फंस चुका है। आप देखें पूरा जो है मिट्टी में अड़ चुका है। और अपना जो 36 से अपन स्ट्रेट में लगाने वाले हैं यहाँ पे इसके आगे, और फिर अपन जो है ट्रैक्टर को निकालेंगे। और ये आप देखें पिछले टायरों ने भी काम करना बंद कर दिया, रोटावेटर लगा हुआ है वो भी अड़ गया है, और जो ट्रैक्टर है पूरा धंस चुका है मिट्टी में। फंसना नहीं कहेंगे इसे, धंसना ही कहेंगे, बहुत बुरा फंसा है ये। तो करते हैं अभी स्टार्ट और निकालते हैं इसे।
क्रॉस बड़े होंगे ना। ठंडा ठंडा पानी भैया वो 25,000 महीना को। निकालूं रोहित, सांप निकालूं। सांप मत निकालो, पीछे दिखाता है ना सांप की तरफ। घूमेगी ना वहाँ, घूमेगी। जय लाट हो जाए। निकाल लगा लूंगा। हाँ लगाओ ना। निकाल रहा है। हाँ वीडियो बना रहा था। हेलो रोटावेटर लगो तो नहीं निकल पा रहा छपरी में। रोटावेटर लगो नहीं करता। कहीं जई में दो पड़ गई। रोटावेटर ने कहा है वो मैं तुम्हें बताऊं ट्रैक्टर सरपंच साहब ये तुम्हारी वीडियो बनाएंगे या और कोई भी बना था मतलब तुमने ही खुद का ही रखे हम बात नहीं करना नहीं ये वीडियो के साथ है जैसे वीडियो बनी तो वीडियो पैसा देंगे वीडियो नहीं वो तो रील बनाने हो
ज़्यादा पैसा लगता है। जरा तो वहाँ पे बटन रखियो, थोड़ा बटन थोड़े हो जा। हाँ रखियो, जरा थोड़ा ग्राफ हो जाएगा, थोड़ा ऊपर से हो रहा है। नीचे लगाओ, नीचे नीचे लगा के लगा लें जरा पीछे जो स्प्रिंग रहती है ना, जो एडजस्ट वाली वो टूट चुकी है। अरे कौन महाराज कहाँ महाराज है, काम करवा रहे हैं, वे वीडियो ना देख ले, ये पूरा है नहीं तो ले आओ
आगे कर लो, आगे कर लो, जो पीछे वो आगे कर लो, थोड़ो बहुत ही डेंजर काले काला सांप है, वैसे अपन मांगे बोलते हैं। अजगर को बच्चा है वो, अजगर को बाप चढ़ गया रिंग पे। हाँ देखो वो बाल मैट में अरे क्या है जो उठा होगा वो अच्छे लग रहा है कि नहीं लग रहा है? तो हमें खेतों में बहुत सारे मचा दे यार अपने साइड तो दोस्तों फाइनली काफ़ी ज़्यादा मेहनत के बाद में यहाँ पे जो है टाइगर निकल गया। दोस्तों पहले एक जो हमारी टोचन थी हम लेके आए थे वो टोचन टूट गई, फिर हमने दूसरी टोचन लगाई और जो है ट्रैक्टर निकल गया। नहर थी यहाँ पे दोस्तों, उसमें ट्रैक्टर फंस गया था और फिर जो रोटावेटर है अपन ने अपने 3630 से उसे बैक करके निकाल दिया। अपने 3630 ने फाइनली दोस्तों जो है टाइगर को यहाँ पे निकाल दिया। दोस्तों आपने वीडियो में देख रखा होगा ट्रैक्टर काफ़ी बुरा फंसा था, धंस गया था एकदम से काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे। और दोस्तों बात करें तो यहाँ पे बीच में एक ट्रैक्टर में सांप भी आके फंस गया था दोस्तों, फिर अपन ने उसे भी हटाया और रोटावेटर को खींच के निकाला। तो अब जो है भाई अपना काम चालू यहाँ पे कर देंगे। और रोटावेटर ये अपन ने लगा लिया है, नुकसान कुछ होया नहीं है आज, बस एक टोचन टूटी है और जो भाई का है वो ट्रैक्टर निकल गया है दोस्तों। तो बाकी दोस्तों वीडियो अगर आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमें सब्सक्राइब करें और हमें सपोर्ट करें दोस्तों। हम और भी जो वीडियो है आपके लिए लाते रहेंगे। और दोस्तों मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में एंड थैंक यू फॉर वॉचिंग अस।